आज दुकान खुलते ही सुबह सुबह हमारे पास एक डिस्प्ले लगाने के लिए आ जाता है, तो फटाफट से मैं उसका डिस्प्ले यहाँ पर लगा देता हूँ। तो सुबह जब हमने एक डिस्प्ले लगाया था तो मेरे को लगा कि मार्केट आज भी थोड़ा सा बहुत ही अच्छा जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि मार्केट और बदतर तरीके से खराब हो गया। अभी शाम हो गया है लेकिन काम उतना सारा नहीं आया, सिर्फ एक ही डिस्प्ले लगाया आज, और बाकी और थोड़ा सा काम हुआ था, जैसे कि पिन चेंज करना, स्विच चेंज करना, लेकिन इतना अच्छा सा प्रॉफिट नहीं था उसमें। तो आज का मार्केट जो है वो कल से बहुत ही खराब है, तो आशा करते हैं कल का जो मार्केट होगा वो इससे भी बढ़िया हो। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।